हेलो फ्रेंड्स, हरे कृष्णा। मैं डॉक्टर अर्चना त्रिपाठी। आज मैं आप लोगों को एक सुंदर सा होम्योपैथिक में एक कफ सिरप बताऊंगी जो प्रोडक्टिव कफ के लिए बहुत ही अच्छा है। स्मोकर्स कफ्स, प्रोडक्टिव कफ्स एसोसिएटेड विद लारेंजाइटिस, ब्रोंकाइटिस एंड ट्रेचिया। जो पुराना कफ हो, नया कफ हो, जो मतलब जम गया है, उसके लिए भी अच्छा। बहुत दिनों से अगर खांसी हो रहा है, 1-2 दिन में नहीं छूट रहा है, महीने महीने तक खांसी हो रहा है, 8 दिन 10 दिन तक हो रहा है, तो ये स्टोबाल कफ सिरप, स्टोबाल कफ सिरप आप यूज़ कीजिए। बहुत ही आपको फ़ायदेमंद रहेगा। थैंक यू।